हम आपको प्रैक्टिकल भी दिखाएंगे कि किस तरीके से हम देसी गाय की जो मिल्किंग है वो कर। जय किसान दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे इस छोटे से यूट्यूब परिवार में। दोस्तों, अक्सर किसान भाइयों का एक सवाल रहता है कि क्या देसी गाय की मिल्किंग मशीन से प्रॉपर तरीके से की जा सकती है। तो दोस्तों, आज की वीडियो में हम एक ऐसे बिजनेसमैन किसान से मिलेंगे जो कि हमें बताएंगे कि क्या मिल्किंग मशीन से देसी गाय की मिल्किंग की जा सकती है, कौन सी मिल्किंग मशीन खरीदनी चाहिए, किन किन बातों का ध्यान रखना चाहिए। तो दोस्तों, वीडियो को शुरू से अंत तक ज़रूर देखिएगा। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों, आज मैं आपको मिलवाने जा रहा हूँ एक ऐसे युवा बिजनेसमैन से जिन्होंने देसी गाय पालन को अपना पैशन बनाया और उसमें काफ़ी एक्सपेरिमेंट किए हैं, काफ़ी अपने लेवल पर रिसर्च किए हैं और उन्हीं के वही एक्सपीरियंस जो है मैं आज आपके साथ शेयर करने वाला हूं मिल्किंग मशीन के बारे में कि मिल्किंग मशीन देसी गायों के लिए किस तरह से हम यूज़ कर सकते हैं। तो अनिल जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे इस छोटे से यूट्यूब परिवार पे। धन्यवाद। तो अनिल सर, हमें ये बताइए कि आप कितने टाइम से ये पशुपालन कर रहे हैं। मेरे को लगभग 3 साल हो गए हैं ये डेयरी फार्म चलाते हुए। जी, तो जो मिल्किंग मशीन आप यूज़ कर रहे हैं देसी गायों के ऊपर, तो वो स्टार्टिंग से ही आप कर रहे हैं? बिल्कुल, शुरुआत से ही मैंने मिल्किंग मशीन से ही शुरुआत की थी। मैंने NDRI करनाल से ट्रेनिंग लिया था जी जी डेयरी फार्मिंग में। तो वहाँ से जो सीख के आया वही सब चीज़ मैंने यहाँ एक्सपेरिमेंट किया है और वो सब लगभग सब कुछ सक्सेसफुल है। ओके। वहाँ NDRI करनाल में भी साहिवाल गायें बहुत सारी हैं, थारपारकर भी हैं, भी हैं। वो लोग दूध मशीन से ही निकालते हैं सारा। वहाँ इतने आदमी तो हाथों से निकल नहीं सकता। तो वहाँ प्रॉपर तरीके से आपको ट्रेनिंग में सिखाया जाता है कि हाँ, वहाँ सब D लेवल की मशीनें लगी हुई हैं और इसी से वहाँ जो सीखा उसी को मैंने यहाँ अप्लाई किया। इसमें देसी गायों में बेसिकली मिल्किंग मशीन की सिलेक्शन बहुत ज़रूरी है। जी जी जी। जो HF या जर्सी में मशीनें काम करती हैं उससे डिफरेंट मशीन्स की रिक्वायरमेंट रहती है। वो काफ़ी सारे सेलर्स हैं अच्छे हिंदुस्तान में अवेलेबल हैं, जैसे D लेवल है, मिल्क राइट है, सीफा है। ये इनकी मशीनों में एक स्पेशल टेक्नोलॉजी होती है, ट्रिपल एक्शन टेक्नोलॉजी होती है, एयर इम्पल्स। मैंने मेरी मशीन जो है सीफा से ली थी, जो दिल्ली में है, एक सप्लायर है जी। वो इसमें जो क्लस्टर्स यूज़ करते हैं, क्लस्टर्स बोलते हैं, 4 जी कप्स जो होते हैं, इनको बोलते हैं। तो इसके अंदर एक स्पेशल तरीके से पेटेंटेड टेक्नोलॉजी के अंदर डेवलप किया गया है जिसको कहते हैं ट्रिपल एक्शन। इसमें तीन तरह से, नॉर्मल मशीनें क्या है कि उसको ऐसे थन को ऐसे दबाती हैं, जबकि हमारा दूध निकालने का एक्शन जब देखते हैं तो हम ऐसे निकालना चाहिए हमें दूध। तो ये बड़ा तरीका नहीं है, जबकि ये ट्रिपल एक्शन है। यहाँ से भी दब रहा है, यहाँ से दबाता भी है और नीचे की तरफ भी जोर लगता है वो सारा। तो वो मिल्क राइट के जो क्लस्टर्स हैं उसमें वो ट्रिपल एक्शन, तीन वॉल्व हैं उसमें, तो थन को वो ऐसे दबाते हैं, जो कि हमारा ह्यूमन का जो दूध निकालते हैं हाथों से वो सेम एक्शन है। ओके। और उनके जो टीथ कप्स होते हैं नेचुरल रबड़ के होते हैं जी। तो अच्छी कंपनी का अगर कोई मशीन आप यूज़ कर रहे हो तो कोई दिक्कत नहीं है। देसी गायों में मेरे को तो आज तक कोई दिक्कत नहीं आई है। और मशीन का प्रेशर थोड़ा सेट होना चाहिए जो गाय सहन कर सके। वो नॉर्मली जो मैन्युफैक्चरर है जो फिटिंग करने आते हैं मशीन की, वो सब समझा के जाते हैं कि किस मशीन पे कितना प्रेशर चाहिए हमें। तो मशीन से मिल्किंग इज़ वेरी हाइजीनिक। मैं तो सभी किसानों को कहूँगा, किसान भाइयों को ये कहूँगा कि आप मशीन का प्रयोग करें। एक तो आप लेबर इंडिपेंडेंट हो जाएंगे। कोई भी डेयरी फार्मर में हमने देखा है कि एक गाय दूध दे रही है तो एक ही आदमी को दे रही है, जब दूसरा आदमी आता है तो वो उसको दूध नहीं दे पाती है। अगर वो मशीन की आदी है, मशीन से दूध निकालने की आदी है, तो आप खुद भी, जब अगर आपके पास लेबर नहीं है तो आप खुद भी मशीन लगा के उसका दूध निकाल सकते हैं, आपको कोई तकलीफ़ नहीं होगी। दूसरा फ़ायदा कि मशीन मिल्किंग से आप अपने कस्टमर को हाइजीनिक मिल्क दे सकते हैं। बशर्ते आपकी मशीन जो है अच्छी कंपनी की हो, आप उसको प्रॉपरली स्टरलाइज करें।
मशीन के स्टरलाइजिंग भी बहुत ज़रूरी है, उनकी वॉशिंग CIT कहते हैं उसको, CIP, उसको हम कास्टिक से और एसिड वॉश प्रॉपर करते रहते हैं। 2 बार मिल्किंग की है तो 2 बार हमें कास्टिक से वॉश करना है, तीसरी बार हमें एसिड से वॉश करना है। कास्टिक वाटर पैलेट्स आते हैं, उसको पानी में मिला के हम उससे वॉशिंग करते हैं। दूसरा होता है फास्फोरिक एसिड की 4% डाइल्यूशन, 4% अगर पानी में डालते हैं, फिर उसको मशीन के अंदर वॉशिंग करते हैं उसकी, तो उसके जो मिल्क सॉलिड्स होते हैं, जैसे पाउडर जम जाता है दोनों में, वो सब रिमूव हो जाता है। और जो कि कास्टिक नहीं कर पाता है, कास्टिक सिर्फ चिकनाई निकालेगा। तो ये दोनों प्रोसेस होने के बाद एसिड बैक्टीरियाज को भी ख़त्म करता है, तो मशीन पूरी स्टरलाइज हो जाती है। मशीन का उपयोग पहले उसको यूज़ करने से पहले गर्म पानी से धोना, प्रॉपर साफ़ सफाई रखना, तो थनों में कोई प्रॉब्लम भी कभी नहीं आएगी। मेरे यहाँ मैंने मैस्टाइटिस की प्रॉब्लम मशीन की वजह से कभी नहीं देखी है। नॉर्मली ये भ्रम है लोगों का कि दूध निकालते वक्त मशीन से थन ज़्यादा दब जाते हैं, खून निकल आता है। वो एक जो अनपढ़, जो जिसको ज्ञान नहीं होता मशीन चलाने का, और वो मशीन लगाते हैं, तो फिर ये प्रॉब्लम आ सकती है। तो अनिल जी, यहाँ क्या है कि कई बार किसान भाइयों का ये भी सवाल रहता है कि जैसे कई गायों पे मशीन लगा लेते हैं वो, लेकिन काफ़ी गायें हैं कि वो मशीन को हैबिचुअल नहीं हो पाती, तो क्या ऐसी समस्या आपको भी आई? बिल्कुल आती है। जैसे हम कोई बाहर से कोई गाय खरीद कर लाए, जी, जिनके थन कुछ ज़्यादा ही लंबे हैं, जिन्होंने पहले अंगूठे से मिल्किंग सही हुई है, अंगूठा दबा के, मुट्ठी से काफ़ी खींच कर मशीनिंग हुई है, जिनके टीट्स जो हैं काफ़ी मोटे हो जाते हैं, तो उसमें नॉर्मली ये प्रॉब्लम आती है कि वो इस चीज़ की आदी नहीं होती, या क्लस्टर्स में उनके थन नहीं आते हैं। तो जो आपके यहाँ खुद काफ्स पैदा हुए हैं, या जिनके थन जो है उस कप में आते हैं, तो उन पे तो बड़ी आसानी से वो लग जाती है। लेकिन जो हम बाहर से खरीद के लाएँ, किसके थन ज़्यादा बड़े हैं, तो वो नॉर्मली नहीं हो पाती है। लेकिन उस हिसाब से इसमें साइजेज आते हैं, क्लस्टर्स के साइज आते हैं। ओके, जो थन के ऊपर जो लगते हैं कप्स, उनके साइज अलग अलग आते हैं। ठीक है। तो जो किसान भाई 2 साइज के क्लस्टर्स यूज़ करना चाहें वो कर सकते हैं। ओके, तो उसमें भी मेरे हिसाब से तो कोई प्रॉब्लम नहीं आनी चाहिए। ठीक है। तो किसान भाइयों, ये थी पूरी जानकारी कि क्या हम मिल्किंग मशीन से देसी गायों की मिल्किंग कर सकते हैं। तो अभी हम आपको प्रैक्टिकल भी दिखाएंगे कि किस तरीके से हम देसी गाय की जो मिल्किंग है वो कर सकते हैं और किन किन बातों का ध्यान रखना चाहिए। तो दोस्तों, अभी आपको दिखाने वाले हैं कंप्लीट प्रोसेस, जो देसी गाय का मशीन से मिल्किंग किस तरीके से की जाएगी। तो सबसे पहले जो बच्चे को जो दूध पिलाना चाहिए वो पिलाया जा रहा है। अभी आज की इस वीडियो में आपको दिखाने वाला हूँ कि देसी गाय की जो मशीन से मिल्किंग है किस तरीके से की जाती है प्रॉपर तरीके से। इस पानी में आयोडीन मिलाई गई है, जिससे कोई भी बैक्टीरिया अगर थनों पे लगी है, मिट्टी लगी है, वो सब साफ़ हो जाएगी और थन बिल्कुल स्टरलाइज हो जाएंगे। करिए भैया, धोइए आप थन। थनों पे से बच्चे पे की लार सारी उतारें, जिससे मिल्किंग जो है हाइजीनिक होगी। वॉशिंग पूरी अच्छे तरीके से पूरे अड्डर के आजू बाजू ऊपर तक पूरी करें। इसके बाद टिश्यू पेपर जो आम बाज़ार में मिलते हैं, डबल प्लाई के, उसके ऊपर से टपकता हुआ पानी साफ़ करें, जिससे कि दूध में आयोडीन की स्मेल ना आए। और थन भी बिल्कुल सूख जाते हैं, जिससे कि थन पूरे स्टरलाइज हो जाते हैं। अब मिल्किंग मशीन चालू की जाएगी। मिल्किंग मशीन के 4 क्लस्टर्स होते हैं। इनको एक सही सेट तरीके से इनमें थनों में फिट किया जाता है। अब दूध नीचे आप निकलता हुआ देख सकते हैं। नीचे क्लस्टर चारों जहां जुड़ रहे हैं, उसमें वैक्यूम
से जो प्रेसिंग हो रही है उससे निरंतर दूध चारों थनों में बराबर आ रहा है। हमें ये तब तक देखना है, दूध लगाए रखना है जब तक इसमें दूध दिखना बंद हो जाए। अमूमन 4 से 5 मिनट में एक गाय की मिल्किंग हो जाती है। इसका प्रेशर सेट करना पड़ता है। देसी गायों के लिए इसका प्रेशर थोड़ा सा कम रहता है। 400 kg 400 PSI पे हम उसका प्रेशर रखते हैं। जो एक मिल्किंग मशीन पे एक प्रेशर गेज लगा होता है, उस पर सेटिंग अमूमन सेटिंग करती है, कंपनी वाले सेटिंग करके चले जाते हैं, तो उसी पे चलता है। देखिए पशु बिल्कुल भी हिल नहीं रहा है, इसको कोई भी दर्द नहीं हो रहा है, ना ही कोई इसको प्रॉब्लम है। इस चीज़ से ये सुनिश्चित कर सकते हैं कि हम जो अडर से दूध ले रहे हैं वो बिल्कुल हाइजीनिक है, ना कि कोई हाथों से निकाला गया है। जब दूध निकलने की गति धीमी हो जाए तो थोड़ा सा क्लस्टर्स पे हाथ से प्रेशर डालें, जिससे कि जो लास्ट का दूध है वो और अच्छे से निकल पाए। तो दोस्तों ये देखा आपने कि देसी गायों में भी बड़े आराम से मशीन से मिल्किंग की जा सकती है और गाय बिल्कुल भी नहीं हिली, इसको कोई भी तकलीफ़ नहीं है। अमूमन ये देखा जाता है कि लोगों का भ्रम है कि थनों से खून निकल जाता है, गाय मशीन नहीं लगवाती है, उछलती है, तो ऐसा कुछ भी नहीं है। बहुत ही हाइजीनिक मिल्क हम मशीन से निकाल सकते हैं।